और अब बात छिंदवाड़ा की करेंगे, जहां 19 मासूमों में से कुछ की जान बचाई जा सकती थी, इस बात का खुलासा हुआ। लेकिन कैसे? अगर जबलपुर की लैब पूरी तरह से चालू होती, करोड़ों की लागत से बनी इस संभागीय खाद्य एवं औषधि लैब का भूमि पूजन तो हुआ था, लेकिन खबर यह है कि यहां पर लैब शुरू ही नहीं हुई। 6 साल पहले भूमि पूजन हो गया और उसके बाद ये लैब आज तक किसी के काम नहीं आई। यदि ये लैब सही तरह से काम कर रही होती तो सैंपल डाक के जरिए छिंदवाड़ा से भोपाल नहीं भेजने पड़ते और जबलपुर में ही उनका टेस्ट हो जाता। शायद रिपोर्ट जल्दी आती तो ये दवा पहले बैन हो जाती और इतने सारे मासूमों की जान नहीं जाती। तो कुल मिलाकर ये कहा जाए, ये लैब अब तक शुरू नहीं हुई है। आप सोचिए, 6 साल पहले इसका भूमि पूजन तो हो गया था, उद्घाटन हुआ, लेकिन ये आज तक किसी के काम नहीं आई। इस वक्त मैं मौजूद हूँ जबलपुर की संभागीय औषधि निरीक्षण लैब में। आप देख सकते हैं ये लैब बनके तो तैयार है, बिल्डिंग भी तैयार है, संसाधनों की कमी है। आज भी ये लैब अधूरी है, इसलिए क्योंकि जिस कारण उन बच्चों की मौत हुई, जिस केमिकल के कारण उन बच्चों की मौत हुई, उस केमिकल की यहाँ पे जाँच नहीं हो सकती। देखिए, जब मतलब लैब कोई नई स्टार्टअप होती है तो धीरे धीरे उसमें जो भी कमियां रहती हैं उसको दूर करते हुए, उसको जो टेस्टिंग है उसको बढ़ाते हुए काम किया जाता है। तो यहाँ पे प्रारंभ में कुछ भी नहीं था, फिर धीरे धीरे मशीनें आई, तो जैसे जैसे मशीनें आते गईं वैसे वैसे काम शुरू होता गया, जिसकी वजह से वो बच्चों ने अपनी जान गंवाई। वो डीजी की जांच यहाँ पर हो सकती थी, पॉसिबल था? देखिए नहीं, ईजी और डीजी एक्चुअली वो केमिकल होते हैं गैस क्रोमेटोग्राफी से, और वो अभी यहाँ पे नहीं है, वो सिर्फ भोपाल में है। तो उसकी टेस्टिंग भोपाल से ही संभव है, इसलिए वो सैंपल भी भोपाल भेजे गए। और यहाँ पे जैसे ही वो मशीन आएगी तो फिर यहाँ पे भी वो टेस्टिंग शुरू हो जाएगी, तो फिर यहाँ पे भी जांच संभव हो सकेगी उसकी। यही एक छोटी सी लैब है और जहाँ पे ये तमाम जो चीज़ें हैं वो जांची जाती। बहुत सारी ऐसी मशीनें हैं जिनके अभी तक मुंह भी नहीं खुले हैं। स्टाफ की कमी भी यहाँ सामने आई है कि यहाँ पे स्टाफ की भी एक कमी सामने आई है। ये तमाम जो चैम्बर्स हैं ये बने हुए हैं, 20 साइंटिस्टों का स्टाफ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे वो स्टाफ भी देखने को नहीं मिल रहा है। तमाम संसाधन है, कभी लाइट भी यहाँ पे चली जाती है। करोड़ों रुपए की लागत से ये भवन का निर्माण किया गया, उसके बाद करोड़ों रुपए की लागत से इन तमाम संसाधनों को यहाँ जुटाया गया। कैमरामैन सुरेन पटेल के साथ अमित सोनी, बंसल न्यूज़, जबलपुर।